दोस्तों हेमा मालिनी अपनी सगी बेटी ईशा देओल से इतना ज्यादा प्यार करती है कि हर जगह इसका हाथ पकड़कर इसको अपने साथ लेकर जाती है और ईशा देओल को भी अपने बुढ़ापे का सहारा समझती है। हेमा मालिनी अपने सौतेले बेटों सनी देओल और बॉबी देओल को कभी भी अपने नजदीक नहीं आने देती और न ही अपने और धर्म जी की संपत्ति पर हिस्सेदार बनने देती है। हेमा मालिनी जब भी इस तरह लाखों की साड़ियां पहनती है तो अपनी 25 साल की बेटी ईशा देओल से भी ज्यादा सुंदर दिखाई देती है और अपना बैग तक उठाने के लिए एक बुढ़े आदमी को किराए पर रखती है। दोस्तों हेमा मालिनी के लिए एक लाइक सब्सक्राइब शेयर तो बनता है।